देखिए छोटा सा ट्रैक्टर का नाम है एची ट्रैक्टर, ह्यूमन एनर्जी ट्रैक्टर। और आप देख सकते हैं एक छोटा सा बच्चा इसे चला रहा है और इस पर लगभग 6-7 बैठे हुए हैं। ऊपर देख सकते हैं एक छतरी भी है और पीछे आप देखिए इस ट्रैक्टर में जोतनी करने के लिए नौफारा टाइप का लगाया हुआ है। इसे आप खेत जोत सकते हैं। देखिए छोटा मिनी ट्रैक्टर है, लेकिन सबसे बड़ी बात इस ट्रैक्टर की कि बिना पेट्रोल और डीजल का चलता है। आप देख सकते हैं किस प्रकार पैडल मारकर आसानी से यह छोटा सा बच्चा ट्रैक्टर पर चला रहा है। आपको प्रयास कैसा लगा? वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।